loss of sight is not loss of vision. Vision resides in my mind. दृष्टि नहीं तो क्या? दृष्टिकोण तो है ना. ऋषभ कपासी, near to 100% of vision loss due to corneal opacity. He cleared his CA exams. Well, in the first attempt, he failed in both the groups. In the second attempt, he cleared second group. In the third attempt, he cleared his first group. He was not trained in Braille. You know why? Because he felt that he would be dependent on it. Welcome to yet another episode of Life Loosened Up, where I spread the awareness and share the conversation with the hope of making small changes in someone's life. Five takeaways from this interview. How did he prepare for his CA exam? What is Braille? Understand why he was not trained there. Number 3. Secret mantra of transforming struggle in smile. Number 4. Relationship with his parents. Number 5. 5 tips to anyone who is watching this video. So guys, buckle up your seats. Please click on like button of this video. Please share this video. And guys, please don't forget to subscribe to our channel, Life Loosened Up. Hey folks, please share and subscribe to our YouTube channel. And don't forget to hit the bell icon for timely updates. Ṛषabh Kapasi, welcome to Life Loosened Up. How is it going? Nice, nice. How is your life going on? My life is on the top of the world, man, living my dreams. So Ṛषabh, my first question to you is, how did you prepare for your CA exam? I'm very curious about it. Yes. So first of all, thanks a ton for inviting me to this channel. Okay. And so as your first question goes, how I used to prepare for my CA exams. So for any exams, I used to only listen. Means basically people used to read for me and I used to listen. So basically my parents used to read to me many a times. My friends used to read, and there were certain third parties also who used to come, means whom we used to call. They used to read basically, and I used to listen. So I can tell you that only on the basis of listening skills, I am a CA today. Awesome, man. Awesome. So do you do anything for your listening skills? Like, do you practice anything? No, I did not practice. It actually happened over a period of time. Basically, aisa bolta na ki, अपनी कमी को अपनी कमजोरी नहीं अपनी ताकत बनाओ. मतलब बेसिकली कैसा है, इफ एक सेंस ऑर्गन इज वीक तो दूसरे सेंस ऑर्गन में उसका पावर ट्रांसफर हो जाता है. एग्जैक्टली एग्जैक्टली. तो ऋषभ भाई, मुझे एक बोलिए कि व्हाट इज ब्रेल? एक्चुअली आई हैव बीन रीडिंग एंड लिसनिंग अ लॉट अबाउट ब्रेल नाउअडेज. आई सॉ अ मूवी एक्चुअली यस्टरडे एंड इट हैज अ ब्रेल थेरेपी इन इट. सो कैन यू जस्ट टेल मी व्हाट इज ब्रेल एंड कुड यू ऑल्सो टेल मी कि व्हाई यू आर नॉट ट्रेन्ड इन ब्रेल? सो बेसिकली कैसा है, ब्रेल कितना, मतलब कितना कमाल का चीज है जिसने भी बनाया है, कि जस्ट इमेजिन कीजिए कि आपको आंखों का जरूरत ही नहीं है पढ़ने के लिए. ओके, मींस इट इज अ लैंग्वेज ऑफ टच. इट इज अ लैंग्वेज व्हिच यू कैन फील. बेसिकली नॉर्मली वी लिसन टू लैंग्वेजेस, बट इट इज अ लैंग्वेज व्हिच कैन बी फेल्ट. ओके, सो बेसिकली जस्ट विथ योर फिंगर्स यू कैन जस्ट टच एंड यू कैन जस्ट फील द कैरेक्टर्स लेटर्स रिटन ऑन द पेज. सो मेरा ब्रेल में कोचिंग क्यों नहीं हुआ वॉज कि my current eye condition is actually I have 0% vision in my right eye and a very negligible eyesight in my left eye. But National Association for the Blind was the NGO who guided me throughout this journey. And they were of the opinion that you should keep using your resources which you have. So basically, even if you have a limited resource, you should use it to the fullest. Otherwise that resource will decay. So then what I used to do is, my parents used to either write the textbooks with a dark colored sketch pen, or else we used to enlarge the print. So after magnifying the print, I used to be able to see it ekdam, lekin aankhon ko chipka ke dekhna padta tha. Aur wo kaisa hai ki school days tak maine waise studies kiya, par aisa bol sakte after 10th I was based completely on listening skills because vision dheere dheere thoda thoda deteriorate hone laga tha. I see. Okay. So, Ṛषabh, थोड़ा मैंने एक, अभी एक मेरा एक heavy question है आपको. So I don't know how will you take it, but I'm very sorry in advance, okay? क्योंकि this question is something which I feel is little heavy, okay? मुझे बोलो, if अगर कोई आपको sympathy देता है,
आप आपके दिमाग में क्या चलता था? बिकॉज सी दिस इज वॉट हैपन टू मी यस्टरडे. आई वॉज वॉचिंग अ मूवी, इट्स अ मराठी मूवी, और उसमें ये बंदा ब्लाइंड रहता है और एक गर्ल आई मीन शी ट्राइज टू गिव हिम अ संपत्ति, अरे भाई आपको कुछ मदद चाहिए क्या? तो वो एकदम से सडनली ना उसको बुरा लगता है और उधर से वो आदमी निकल जाता है. सो टेल मी इफ समवन लाइक मी एंड ट्राइज टू गिव यू सिंपति, व्हाट वुड यू डू एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम? सो अब कैसा है कि एक्चुअली अगर मैं बोलूँ तो इनिशियली आई यूज टू लव सिंपथी, मतलब कैसे कि समबडी इज ओवर केयरिंग केयरिंग फॉर यू और समबडी इज ओवर पैम्परिंग यू, तो वो ऐसा लगता है कि, लेकिन बाद में धीरे धीरे आई स्टार्टेड रियलाइजिंग कि मतलब बोलता ना वो बेचारा वाला फीलिंग इज सिंपथी. सो एट दैट टाइम आई एक्चुअली रियलाइज दैट बेचारा कौन है जो एक्चुअली हेल्पलेस है या तो जो खुद को भी हेल्प नहीं कर सकता, पर जिस इंसान में सिर्फ खुद को ही नहीं लेकिन लाखों इंसान का सहारा बनने का पोटेंशियल जिस सोल में हो, वो बेचारा कैसे हो सकता है? सो बेसिकली एट दैट टाइम आई यूज टू, मतलब मेनी अ टाइम्स ना ये इंसिडेंट, जैसे आपने कल मूवी के बारे में बोला तो ऐसा मैं एक इंसिडेंट शेयर करता हूँ कि आई वॉज गोइंग थ्रू अ ट्रेन, बेसिकली आई वॉज ट्रेवलिंग थ्रू अ ट्रेन एंड मेरा सडनली किसी लेडी को धक्का लगा और आपको पता ही होगा इमीडिएट रिएक्शन कैसा है. एंड उनका ना इमीडिएट रिएक्शन वॉज लाइक कि अंधा है क्या, और मैंने स्माइलिंग फेस से बोला हाँ अंधा है. So actually she was stunned and shocked कि भाई ये हुआ क्या. And बाद में I was like, मतलब बोलता ना मेरा देखो thought process जो आपका होता है ना वो आपको हमेशा intuition की तरह guide करता है. So basically I always used to think कि loss of sight is not loss of vision, vision resides in my mind. दृष्टि नहीं तो क्या, दृष्टिकोण तो है ना. वाह वाह वाह, दृष्टि नहीं तो क्या, दृष्टिकोण तो है. वाह वाह and I actually always feel that means basically I am not a disabled but a differently abled, and we are never disabled by the disabilities we have, we are always able by the abilities we have. Nice man. मुझे बोलो ये कहां से लाते हो मोटिवेशन, इतना कहां से लाते हो? कुछ तो एक सोर्सेस रहेंगे आपके. सोर्सेस अगर मैं बोलूं तो वो सारे रियल लाइफ रोल मॉडल्स जिन्होंने हम्बल हेल्पिंग हैंड्स ऑफ होप बनकर इस जॉयफुल जर्नी में मेरा साथ दिया. सो एवरीबडी एंड एनीबडी, मतलब आई यूज दिस प्लेटफॉर्म बेसिकली एज एन आउटस्टैंडिंग अपॉर्चुनिटी टू थैंक देम, टू एक्सप्रेस माय ग्रेटिट्यूड. मतलब इट कैन बी गॉड, स्पिरिचुअलिटी, माय पेरेंट्स, नेशनल एसोसिएशन फॉर द ब्लाइंड, माय फ्रेंड्स, रीडर्स, राइटर्स. सो जितने भी लोग बेसिकली उनके क्लासिक कोऑपरेशन, उनके कमेंडेबल कॉन्ट्रीब्यूशन और उनके हम्बल हेल्प की वजह से आज मैं जो भी हूँ वो हूँ. नाइस नाइस. सो नाउ अभी हेल्प के बारे में बात ही चल रही है तो कैन यू जस्ट स्पीक अबाउट योर रिलेशनशिप बिटवीन यू एंड योर पेरेंट्स? सो ये क्वेश्चन है जो हर बार मेरे को इमोशनल कर देता है. बेसिकली ये बहुत सेंसिटिव वाला क्वेश्चन है, पर हम ये मेरा फेवरेट क्वेश्चन है. मतलब बेसिकली कैसा है कि इवन इफ कोई ये क्वेश्चन ना पूछे तो भी मैं इसका आंसर देना प्रीफर करूंगा, ऐसा है. ओके. So, even the most valuable vocabulary of all the luminous languages in this wonderful world will fail to express, means will, it will be, basically will fall short to express my gratitude towards my parents. So, ऐसा है कि अगर unconditional support का जो आपको मूर्ति देखना है, अगर by chance idol है इस पृथ्वी पे, तो मेरे parents. Nice. So, कैसा है कि उन्होंने ना ही मेरे पोटेंशियल को कभी क्वेश्चन किया, ना ही उनको कभी डाउट क्रिएट किया कि भाई ऐसा तुझसे हो पाएगा क्या या तो तू कर पाएगा क्या. मतलब दे वर ऑलवेज लाइक कि तू आगे बढ़, हम लोग तेरे साथ हैं. नाइस नाइस. सो अभी भी अगर आप देख रहे रहोगे ना तो मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं ये बोलते टाइम पे. फिलहाल मैं वैसे कंट्रोल कर रहा हूं बिकॉज़ वी आर ऑन अ पब्लिक प्लेटफॉर्म, बट स्टिल अगर ऐसे देखेंगे तो अगर बाय चांस आई वुड बी टॉकिंग टू यू इन पर्सन ऐसा और ये सोशल मीडिया पे नहीं जाने वाला होता तो और ज्यादा इमोशन निकलते. अच्छा अच्छा. नो नो, आई कम्प्लीटली अग्री. वेल थैंक यू सो मच फॉर बीइंग सो ब्लंट इन फ्रंट ऑफ मी, इन फ्रंट ऑफ द सोशल चैनल आल्सो. सो सी, एक मैंने एक ब्लॉग पढ़ा था आपके बारे में और उधर लिखा था ट्रांसफॉर्मिंग स्ट्रगल्स इनटू स्माइल्स. सो कैन यू जस्ट टेल मी योर सीक्रेट मंत्रा ऑफ ट्रांसफॉर्मिंग स्ट्रगल्स इनटू स्माइल्स? हाउ डू यू डू दैट? सो एक तो कैसा है कि आप खुद, मतलब आपके अंदर कोई कमी है ये आपको मानना नहीं चाहिए. मतलब बेसिकली कैसे, सेल्फ बिलीफ इज द की टू सक्सेस. सो अगर मैं सेल्फ डाउट क्रिएट करता कि भाई मैं ही क्यों, या तो वाई मी एटीट्यूड, या तो मैं ही अंधा क्यों, तो आई वुड नेवर हैव सक्सीडेड. सो बेसिकली
I think that positivity is the key to success. Self-belief is the key to success. And मतलब बोलते हैं 24 कैरेट गोल्ड ऑर्नामेंट कभी मैन्युफैक्चर नहीं हो सकता, बिकॉज गोल्ड इतना सॉफ्ट होता है कि वो मोल्ड ही नहीं हो पाएगा. पर गोल्ड में भी कॉपर का मिक्सिंग लगता है इफ यू वांट टू क्रिएट अ 24 कैरेट गोल्ड ऑर्नामेंट. सो बेसिकली हर एक इंसान अच्छाई प्लस बुराई का कॉम्बिनेशन हो. अब सिर्फ कैसा है कि अपनी खामियों को अपनी खूबियां बनाना कैसे है, वो बस जिसको वो आ गया वो सक्सीड हो जाएगा. लेकिन मुझे बोलो इस सेल्फ डाउट की के बारे में बात ही चल रही है तो, लेकिन एक कोई तो रहता है ना, जैसे कि कुछ तो एक अंडर कॉन्फिडेंट रहेगा कोई आदमी, उसको पता है वो है, ठीक है, तो उसको इग्नोर कैसे करे, राइट? क्योंकि उसको है वो, जैसे कि थोड़े लोग रहते हैं कि शाय रहते हैं टू स्पीक इन फ्रंट ऑफ पब्लिक, करेक्ट? तो उनको पता है वो, तो हाउ टू गेट अवे फ्रॉम दैट सेल्फ डाउट थिंग, मतलब हाउ टू कन्विंस योर माइंड. Yes, so basically कैसा है कि अभी ना negativity इतना natural हो गया है कि मतलब it flows like ऐसा, but obvious way में कि भाई ये तो होना ही चाहिए, मतलब actually shy और उसको normal मानेंगे अभी लोग, वैसे हो गया है. So what I advise to people is कि negative environment से आप जितना distance करोगे और negative people से, because बहुत बार अपन क्या करते हैं right environment में और right people के contact में नहीं होते. So basically you have to approach right source, basically who can mentor you, who can train you to to develop that skill. मतलब basically कैसा है, आपको अगर swimming सीखना है तो आप but obviously जो expert है swimming में उसके पास ही जाओ. लेकिन अपना कैसा choice of people, choice of environment कहीं ना कहीं गलत हो रहा था, जिससे कैसा वो self doubt घटने के बदले बढ़ जाता. अच्छा अच्छा, और अभी मुझे बोलो कि आप positive और negative बोलते हो, आपको ऐसा नहीं लगता कि दिस इज समथिंग विच वी लेबल, ओके दिस इज पॉजिटिव दिस इज नेगेटिव, राइट? जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई अगर आदमी दारू पी रहा है उसके लिए तो वो पॉजिटिव है ना, लेकिन जो दारू नहीं पी रहा है उसके लिए वो नेगेटिव है. वो हम लोग ही लेबल करते हैं कि वो ये पॉजिटिव, हम लोगों को कैसे पता चले कि क्या पॉजिटिव और क्या नेगेटिव. सो बेसिकली जो आपको पेन से निकाले, आपको बेसिकली आपके चेहरे पे स्माइल आए, वो सब कुछ पॉजिटिव है बेसिकली, ऐसा देखेंगे तो. अभी कैसा है कि और जो भी मतलब आपको बोलता है ना कि फ्रस्ट्रेशन इरिटेशन, मतलब जो भी आपको बेसिकली आपको नीचे गिरा है, आपको लाइफ में पीछे हटा है, वो सब नेगेटिविटी में जाए. अच्छा. और जो आपको आगे बढ़ा है, जो आपको वो स्ट्रेंथ दे, ओके, मतलब अभी अभी उसमें कैसा है कि दारू वाले टॉपिक और वो सब पे इफ वी टॉक तो फिर बाद में बहुत लंबा चर्चा हो जाएगा. पर इन जनरल कॉन्टेक्स्ट अगर अपन बात करें तो ऐसा है कि पॉजिटिविटी मतलब जो भी आपको बेसिकली चीयर अप रखे, चार्ज अप रखे, वो आपका पॉजिटिविटी होगा, और जो आपको लेट डाउन करे वो नेगेटिविटी होगा. आई सी, नाइस, दैट्स वंडरफुल आंसर टू दैट क्वेश्चन. ओके, तो ऋषभ भाई मुझे बोलो, आपको अगर मैंने पूछा कि 5 टिप्स टू द सोसाइटी, पांच वो चीजें जो भी ये इंटरव्यू देख रहा है ही शुड टेक अवे विद हिम आफ्टर वाचिंग दिस इंटरव्यू, सो व्हाट वुड बी दोस 5 टिप्स? सो 5 टिप्स मतलब मैं क्वांटिफाई करके तो बोल पाऊंगा या नहीं पता नहीं, पर स्टिल आई विल ट्राई. सो फर्स्ट थिंग इज कैसा है कि अगर आप जैसे लोग हम जैसे लोगों के लिए एक सपोर्ट सिस्टम बनेंगे तो हम जैसे लोग आगे बढ़ सकते हैं. सो अगर मेरे रीडर्स राइटर्स बेसिकली मेरे साथ नहीं होते तो मैं वो नहीं होता जो मैं आज हूँ. सो बेसिकली यू शुड बिकम अ होप टू समबडी, मतलब आपका छोटा सा मदद भी किसी के लिए एक बहुत बड़ा सपोर्ट सिस्टम क्रिएट हो सकता है. सो फर्स्ट थिंग इज कि पूरे जिंदगी में पूरे दिल से किसी एक की मदद करना और उसको बोलना कि भाई थैंक यू मत बोल, आगे किसी एक की मदद कर दे. Nice. So basically, जय हो में ये philosophy stress किया था, पर I would like to basically देखो वहाँ पे तो 3 लोगों को बोला था, पर एक लोग को करना is very easy for entire life. Right. So एक वो मेरा advice रहेगा. दूसरा ये advice होगा कि never underestimate the power of I, me and myself. Mm-hmm. Nice. तो कैसा है कि अपने अंदर वो है, वो अंदर की आग को, अपने अंदर के वो spark को ignite करके रखना, अपने किलिंग इंस्टिंक्ट को झला के रखना. सो द नेक्स्ट थिंग इज सोच बदलो सितारे बदलेंगे, नजरिया बदलो नजारे बदलेंगे. सोच बदलो सितारे बदलेंगे, नजरिया बदलो नजारे बदलेंगे. कश्तियां बदलने से कुछ नहीं होगा यारो, दिशाएं बदलो किनारे बदलेंगे. दिशाएं बदलो किनारे बदलेंगे. वाह वाह. सो एक ये चीज और एक चीज बोलना है कि कैसे माई स्टोरी इज नॉट एंटायरली सक्सेस स्टोरी, मीन्स बेसिकली आई ऑल्सो फेल्ड इन लाइफ. लेकिन कैसे साइकिल अपने को एक ही चीज सिखाता है कि सिखो गिरो उठो सीखो. सो बेसिकली कैसा है कि
हमें हमेशा आगे बढ़ते रहना चाहिए. मतलब फेल का फुल फॉर्म होता है फर्स्ट अटेम्प्ट इन लर्निंग. सो बेसिकली यू शुड ऑलवेज ट्राई एंड फेल बट नेवर फेल टू ट्राई. एंड बस यही बोलना था कि बस जितना पॉजिटिव पर्सपेक्टिव रखेंगे टुवर्ड्स लाइफ, एवरीथिंग एंड एनीथिंग इन दिस वर्ल्ड इज इम्पॉसिबल. जो भी इम्पॉसिबल लग रहा है वो भी पॉसिबल हो सकता है. नाइस. ओके. मतलब आपका जो सोच बोलेगा कि भाई ये तो मुझसे हो ही नहीं पाएगा, सो इम्पॉसिबल वर्ड इटसेल्फ सेज आई एम पॉसिबल. ग्रेट, ऑसम. और कुछ चीजें हैं, और कुछ टिप्स हैं आपके पास? नहीं नहीं नहीं. सो मतलब दिस इज लाइक आई वुड लाइक टू सम अप विद दिस. ओके नाइस. तो ऋषभ भाई मुझे एक बोलो कि आपके कोई हॉबीज इंटरेस्ट कुछ है, व्हाट यू डू इन योर फ्री टाइम? तो अब कैसा है कि जब ब्लाइंड को देखेंगे ना कोई, तो ऐसा उसको लगता है कि इसका जिंदगी बहुत नीरस होगा, मतलब ये कर ही क्या पाए. पर आई बेसिकली डू फोटोग्राफी, चाहे वो फोटो चाहे कितना भी खराब निकले पर फिर भी मैं फोटोग्राफी करता हूँ. आई एम इनटू स्पिरिचुअलिटी, आई राइट पोएम्स. सो बेसिकली काफी कुछ करता हूँ. और बेसिकली घूमने फिरने का भी शौक रखता हूँ. सो मैंने इस नेग्लिजिबल विजन से ही मैंने ट्रेकिंग किया है. मतलब आई हैव ट्रेक्ड सिंहगढ़ इन द हेवीएस्ट ऑफ द रेंज. So I have done river rafting, I have done rock climbing, and I have participated in Mumbai Marathon dream run 7 kilometers. Wow, awesome. So unlock the potential. बस यही एक मतलब बोलता ना, ये यही होगा एक आज का मैसेज. Okay, nice. तो आप spirituality में बहुत believe करते हो, so do you like to meditate? Yes, मतलब I actually meditate. I teach meditation to students also अभी. Nice. तो आपने किससे सीखा meditation? ऐसे देखेंगे तो कोई ऐसा ट्यूटर नहीं रहा तू ट्रेन टुवर्ड्स मेडिटेशन, पर कहीं ना कहीं जैसे स्पिरिचुअल बुक्स और वो सबसे आइडिया मिला कि कैसे यू शुड मेडिटेट, एंड देन आई स्टार्टेड डूइंग इट. नाइस. डू यू फॉलो एनी सेंट्स? डू यू फॉलो एनीवन इन स्पिरिचुअलिटी? नो, मींस बेसिकली आई बिलोंग टू जैन फैमिली. सो बेसिकली ऑल द बेसिकली हम लोगों में 24 तीर्थंकर्स बोलते हैं. सो बेसिकली 24 गॉड्स बेसिकली. सो वी फॉलो देम ओनली एज द रोल मॉडल. सो बेसिकली उनके लाइफ स्केचेस आर द बिगेस्ट इंस्पिरेशन टू अस. ओ नाइस, कूल. तो ऋषभ भाई थोड़े क्वेश्चंस. एक्चुअली क्या हुआ था, इंस्टाग्राम में मैंने आपका प्रोफाइल डाला था और आपके बारे में थोड़ा बोला था, तो मैंने ये भी पूछा था लोगों से कि बाबा इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस टू हिम प्लीज सेंड मी दोस क्वेश्चंस सो दैट आई कैन आस्क हिम ऑन द इंटरव्यू. ओके. तो मैं देख रहा हूँ कि अभी क्या क्या क्वेश्चंस आए हैं. सो द फर्स्ट क्वेश्चन दैट आई रिसीव्ड इज हाउ डू यू डील विद नेगेटिव थॉट्स? आप अगर एक लाइन में बोलना चाहते हो यही चीजें, दो के आपने बहुत बोला है, बट इफ यू कैन आंसर दैट पर्सन हूएवर आस्क्ड दिस क्वेश्चन. सो बेसिकली हाउ टू डील विद नेगेटिविटी, सो इन शॉर्ट वही है कि मीट पॉजिटिव पीपल एंड ट्राई टू सर्च फॉर पॉजिटिव सोर्सेस. सो बेसिकली डू कंस्ट्रक्टिव यूटिलाइजेशन ऑफ टेक्नोलॉजी. जो टेक्नोलॉजी आपको नेगेटिविटी दे रहा है वही आपको पॉजिटिविटी भी दे सकता है. अच्छा. तो और दूसरा क्वेश्चन ये है, सो आप CA बन जाओ या PM, नॉट हैविंग आईसाइट इज स्टिल देयर. यस. सो उस थॉट को कैसे एक्सेप्ट एंड ओवरकम करोगे? तो कैसा है, मेरा ये मानना है कि हमें रिवर की तरह होना चाहिए. रिवर पे कैसे है कि स्टोन्स मारो चाहे फ्लावर्स शावर करो, लेकिन वो हमेशा इट विल गो विद द फ्लो. सो बेसिकली लाइफ का भी मजा उसमें ही है कि शो मस्ट गो ऑन एंड यू मस्ट मूव ऑन. सो मतलब वो डिसेबिलिटी को स्टेट ऑफ माइंड मत बनने दो, उसको ओवर पावर मत करो. अच्छा. और भी एक क्वेश्चन आया है कि आप क्रिकेट सब देखते हो और मतलब सुन देखते हो, एज इन आप कभी कॉमेंट्री ये सब सुनते हो? सो आई वॉज फॉन्ड ऑफ क्रिकेट. मतलब इनिशियली तो मुझे जब थोड़ा विजन ज्यादा था तो एट दैट टाइम आई यूज्ड टू बी एबल टू सी बॉल, मतलब एकदम नजदीक से बैटिंग बॉलिंग सब देख पाता था. अभी मैं देख नहीं पाता हालांकि, पर कॉमेंट्री और सब सुनना अभी भी पसंद करता हूँ. नाइस नाइस नाइस. और एक क्वेश्चन है, एक मिनट रुकिए मैं पूछता हूँ, आपका कोविड कैसे गया? कोविड में क्या सीखा आपने? एक्चुअली बोल सकते हैं टर्निंग पॉइंट टुवर्ड्स लाइफ. मतलब बोलता ना बहुत कुछ जो खुद को एक्सप्लोर करना बाकी रह गया था, मतलब जो भागा दौड़ी वाले लाइफ में वो सब एक्सप्लोर किया खुद को. मतलब बोलता ना कि वो मी टाइम जो स्पेंड करना बाकी रह गया था वो मी टाइम स्पेंड किया खुद के साथ, एंड सेल्फ डेवलपमेंट हुआ. मतलब बहुत ही ज्यादा सेल्फ इंप्रूवमेंट और सेल्फ डेवलपमेंट हुआ, ऐसा मैं बोल सकता है. नाइस, कूल. ऋषभ भाई थैंक यू सो मच फॉर कमिंग टू अवर शो. आई रियली अप्रिशिएट इट. थैंक यू फॉर योर हेल्प.
Yes, in fact, countless twinkling thank yous from the depth of my soul, from the bottom of my heart, and from the core of my mind for your incredible invitation. No problem.